Good morning all. Now today we are going to start our first chapter, integers. As you all know that in whole numbers we can subtract smaller number from a large number. Smaller number ko larger number se subtract kiya ja sakta hai, but we cannot subtract larger number from smaller number. Bade number ko chote number se subtract nahi kiya ja sakta. इसके लिए वी हैव टू इंट्रोड्यूस न्यू नंबर्स कॉल्ड इंटीजर्स. इंटीजर्स में वी कैन राइट इट लाइक दिस 0, 1, 2, 3, 4 एंड सो ऑन एंड -1, 2, 3 एंड सो ऑन. इंटीजर्स आर रिटन इन बोथ द वे इन पॉजिटिव एंड इन नेगेटिव. दोज विच आर पॉजिटिव आर नोन एज पॉजिटिव इंटीजर एंड दोज विच आर नेगेटिव इंटीजर्स. नेक्स्ट कम्स द वैल्यू एब्सोल्यूट वैल्यू. What is absolute value? If we have to find the absolute value of any number, whether it is positive or negative, we have to put bar across it. We have to put bar. Then if we have to find the absolute value of 5, then we have to put bar and what comes? 5. And if we have to find the value of -6, we put bar across it and what comes the value is 6. So we can see if the number is positive or negative, values always is पॉजिटिव. जो वैल्यू आएगी वो हमेशा पॉजिटिव ही आएगी. एब्सोल्यूट वैल्यू इंटीजर्स की हमेशा पॉजिटिव ही होती है. नाउ कम्स द एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन ऑफ इंटीजर्स. इन एडिशन ऑलवेज रिमेंबर इफ वी हैव टू ऐड टू इंटीजर्स वी हैव टू ऐड देम रिगार्डलेस ऑफ देयर साइन. हमें इनको ऐड करना होगा इनके साइन को देखे बिना. इनके साइन को हमें नहीं देखना, हमें इनको ऐड करना है एंड देन वी पुट द साइन. फ्रॉम द एग्जांपल आई मेक द कंसेप्ट मोर क्लियर. सपोज यू हैव टू ऐड +8 एंड +5. राइट इट लाइक दिस. यू हैव टू ऐड इट. +8 मीन्स 8 प्लस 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 5. आंसर विल बी 13. एज बोथ द डिजिट्स आर इन पॉजिटिव फॉर्म देन 13 इज ऑलवेज पॉजिटिव. In the second question, you have to add this -8 plus minus minus 5. Minus minus always plus. Then we have to add what comes the answer 13. But before 8, which number is bigger? 8. 8 is bigger and before 8 there is minus sign. So we have to put minus here. We have to put minus here. यहाँ पर minus sign, अगर जो number इन में से जो number बड़ा होगा उससे पहले जो sign लगा होगा वो sign answer में आएगा. Now this is the rule of addition. Now comes to the rule of subtraction. Subtraction में अगर आपको दो numbers को subtract करना है, if you have to subtract -8 from -15, then which comes after the from? The number that comes after the from is written first because we have to subtract -8 from 15. -15 will come first. -15 में से -8 subtract करना है. Answer will be minus minus plus 8 minus plus minus here comes 7 and the rule is same. Which digit is bigger? 15. And before 15 there is minus sign, then we put minus sign here. -7 will be the answer. In the same way we have to subtract 13 from -9. -9 will come first. -9 will come first, then we have to subtract 13. -9 minus plus minus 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 plus, we have to add them. Here comes 22. And before 13, 13 is bigger number. 9 from 9 and 13, 13 is bigger and before 13 we have minus sign. So we put minus here. Answer will be minus 22. Okay, now let us start with some properties of integer. There are some properties of integer in addition. First is closure property. Closure property says if a and b are integers, then a plus b is also an integer. A plus b भी एक integer होगा.
For example, if 2 and 3 are integers, then their sum will be also an integer. अगर 2 और 3 एक इंटीजर है तो उनका जो सम 5 आया है वो भी एक इंटीजर होगा. ये क्लोजर प्रॉपर्टी है. कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में क्या होगा, ए एंड बी आर इंटीजर्स. अगर ए और बी दो इंटीजर्स हैं तो जो ए प्लस बी होगा वो बी प्लस ए के बराबर होगा. अगर हम ए प्लस बी को ऐड करते हैं तो उसका जो रिजल्ट आएगा वो सेम होगा अगर हम बी प्लस ए को ऐड करें, उसके रिवर्स को ऐड करें. फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम 2 और 3 को ऐड करेंगे तो 5 आएगा, और अगर हम 3 और 2 को ऐड करेंगे तब भी 5 आएगा. दे आर सेम, द रिज़ल्ट इज़ सेम. दिस इज़ कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी. अगर कोई भी दो इंटीजर्स हैं अगर उनको ऐड करा जाए या फिर उनके रिवर्स को ऐड किया जाए तो रिज़ल्ट विल बी सेम. दिस इज़ कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी. नाउ कम्स एसोसिएटिव प्रॉपर्टी. इन एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, सपोज़ वी हैव 3 इंटीजर्स. वी हैव 3 इंटीजर्स, तो अगर हम कोई भी दो इंटीजर्स का ग्रुप करके तीसरे में ऐड करें तो उनका जो सम आएगा वही सम आएगा अगर हम एक को छोड़ के बाद वाले दो को ग्रुप कर दें. फॉर एग्ज़ाम्पल, इफ़ वी ऐड 2 + 3 + 5, इफ़ वी हैव टू ऐड 2 + 3 + 5, वी विल ग्रुप फर्स्ट टू नंबर्स. वी हैव ग्रुप फर्स्ट टू नंबर्स, देन देयर सम विल बी 5 + 5, आंसर विल बी 10. एंड अगेन इफ वी ग्रुप लास्ट टू नंबर, देन आंसर विल बी 2 + 8 = 10. आंसर विल बी सेम. अगर हम कोई भी नंबर की ग्रुपिंग करें, कोई भी दो नंबर्स की ग्रुपिंग करके तीसरा उसमें ऐड करते हैं, आंसर विल बी सेम. दिस इज एसोसिएटिव प्रॉपर्टी. नाउ कम्स द फोर्थ प्रॉपर्टी, एडिटिव आइडेंटिटी. आइडेंटिटी मीन्स अपने जैसा. आइडेंटिटी मीन्स अपने जैसा. कोई नंबर खुद के जैसा कब होगा? सपोज वी हैव राइट 4 एंड वी वॉन्ट 4. अगर हमें 4 में कुछ ऐसा प्लस करें कि 4 ही आए, क्योंकि हमें उसी के जैसा चाहिए, तो हम उसमें क्या ऐड करेंगे? 0. 4 में अगर 0 ऐड किया जाए तो 4 ही आएगा. तो 0 विल बी एडिटिव आइडेंटिटी. 0 विल बी एडिटिव आइडेंटिटी. आइडेंटिटी का मतलब खुद के जैसा. नंबर में क्या ऐड किया जाए कि खुद ही के जैसा नंबर बन जाए. नाउ कम्स एडिटिव इनवर्स. इनवर्स इज उल्टा. इनवर्स का मतलब उल्टा. तो नंबर में क्या ऐड किया जाए कि 0 आ जाए, नंबर में उसका उल्टा ऐड करेंगे तो 0 आएगा. तो अगर हम 4 में हम क्या ऐड करें कि 0 आ जाए? -4. प्लस के 4 में माइनस का 4 ऐड करेंगे तो 0 आ जाएगा. मतलब नंबर का उल्टा. इनवर्स मीन्स उल्टा. तो -4, दिस इज एडिटिव इनवर्स. दिस इज एडिटिव इनवर्स. एडिटिव आइडेंटिटी इज नंबर में क्या ऐड करें कि खुद के जैसा है. तो 0 ऐड करेंगे तो 0 विल बी एडिटिव आइडेंटिटी. इन एडिटिव इनवर्स, नंबर में उसी का उल्टा ऐड करें कि 0 आ जाए. हम उसमें क्या ऐड करें कि 0 आ जाए? तो नंबर का उल्टा. अगर यहाँ प्लस साइन है तो हम माइनस का साइन का ऐड करेंगे तो उसका उल्टा आ जाएगा. मीन्स वी गेट 0. दिस इज एडिटिव इनवर्स. इन द नेक्स्ट क्लास वी विल डू सम बेस्ड ऑन दीज प्रॉपर्टीज़.